अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्त। उम्मीद करना मेरे दोस्तों तुसी बिल्कुल ठीक ठाक होवोगे। ते देखो सऊदी अरब दी सरिया पा रहे हैं। इस जगह तो बिल्डिंग खड़ी होनी है। जिस जगह तो सरिया है इस जगह की दीवारां ने जी विच खाली जगह ये रूम बनने ने कि देखते हो जिथे जिथे होया सरिया उस जगह ते सब दीवारां ने। किसी जगह ते बाथरूम ने, किसी जगह बेडरूम ने, किसी जगह ते मसले ने। ते मेरा भरा जेह्ड़े सऊदी आना चाहते हैं आउन वेखन सरिये का कम क्योंकि बड़ा बेहतरीन कम सरिये का रिंग बनते हैं। 16 मील का सरिया 570 का पाकिस्तान आते हैं। कुछ अक्सर सरिये पैन डे ने तो कुछ उंज बीमां के सरिये ने। इन्होंने उत्ते हर जिस जगह ते बीम है उस जगह ते दीवार आ रही है। उम्मीद करना तुहानू वीडियो मेरी पसंद आई होगी। मेरी वीडियो लाइक करा दे तो सब्सक्राइब करा दे। अस्सलाम वालेकुम।